हाय गाइस, आपको बची हुई रोटी खानी पड़ती है क्या? मुझे भी खानी पड़ती है। तो आज ना मैंने बची हुई रोटी का एक स्नैक्स बना लिया। उसके ऊपर सॉस और मेयोनीज़ लगा दिया, आलू का मसाला, प्याज, टमाटर, नमक, काली मिर्ची डाल दिया। फिर उसके ऊपर चीज़ लगा दिया और चिली फ्लेक्स, ऑरिगेनो डाल दिया और इसका एक रैप सा बना लिया। फिर ना मैंने इसको अच्छे से अलट पलट कर सेक लिया। तो सेकने से ना बड़ा क्रिस्पी सा हो गया और द रिज़ल्ट वॉज अमेजिंग। बहुत ही यम था। ऐसी बची हुई रोटी ना तो मैं रोज़ ही खा लूँ। आप बताओ, आप क्या करते हो बची हुई रोटी का? और रेसिपी अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दो।